के लिए एक केक रेडी किया था। अभी मैंने मेरे तरफ से जितना हो सके मैंने ट्राई किया ताकि थोड़ा सा क्रंची बने, लेकिन बनाया 1-1.5 घंटा पहले, तुरंत में नहीं बना पाई वीडियो, कुछ काम था जिसके लिए। तो अभी पता नहीं ये कितना क्रंची है और पूरा ख़त्म कर पाऊंगी या नहीं पाऊंगी वो भी नहीं पता। जितना मेरे से हो पाएगा मैं उतना ही ख़त्म करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक्साइटेड हूँ बहुत। मेरे से जितना हो सके मैंने इसको क्रंची बनाने की कोशिश किया। अभी नहीं पता, पानी रहता है ना, जितना भी कुछ भी दो वो सॉफ्ट हो जाता है। ये आप लोगों के लिए। हैप्पी न्यू ईयर। परफेक्ट।
तो डन। मुझे लगा नहीं था कि मैं खत्म कर पाऊंगी इसको, क्योंकि पिछली बार जो बनाया था उसको मैं खत्म ही नहीं कर पाई, वो ड्राई हो गया था बहुत ज्यादा। लेकिन ये वाला सच में बोल रही हूँ, बहुत मजा आया, बहुत ज्यादा। इस पार्ट में जो रेड खारी दिया, इस पार्ट में जो व्हाइट खारी दिया, वो सबसे ज्यादा बेस्ट मुझे इसीलिए लगा क्योंकि दोनों का टेस्ट अलग अलग आ रहा था। रेड खरी का अलग आ रहा था, व्हाइट खरी का अलग आ रहा था, अलग अलग टेस्ट मुझे मिल रहा था, मजा आ गया। और खास करके ये ड्राई नहीं हुआ, इसके लिए ही इसका टेस्ट और भी ज्यादा अच्छा लग रहा था, और भी ज्यादा अर्दी लग रहा था। और खास करके इसमें मैंने 2 तरीके का क्ले पॉट्स दिया था, एक लोकल वाला, एक जो खरीदा हुआ था वो वाला। जो खरीदा हुआ था वो अच्छा था, और जो लोकल वाला दिया था वो इतना ज्यादा हार्ड था कि मुझे लगा पत्थर सवारी हूं, तो मैं उसको निकाल के रख रही थी। लेकिन मैं सच में बोल रही हूँ, इतना ज्यादा अच्छा लगा। और आप लोग पूछ सकते हो कि अंदर का जो दिया मैंने, वो केक जो है वो किससे बनाया है। वो स्लेट पेंसिल से बनाया था मैं बोलना भूल गई, आप लोगों को बोलना भूल गई थी मैं। वो मैंने स्लेट पेंसिल से बनाया था। उसमें है स्लेट पेंसिल और जितने भी ब्रोकन्स था उसका सबका मिक्स करके मैंने वो वाला डोजो बनाया था, वो वाला बनाया था। बाकी ओवरऑल मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत टेस्टी लगा, सॉफ्ट भी लगा, क्रंची भी लगा और ज्यादा अर्दी भी लगा। शायद मैं ये अगर बहुत टाइम पहले बनाती और रात को अगर क्रंच करती तो हो सकता है ये ड्राई हो जाता, लेकिन एकदम ड्राई नहीं हुआ, जिसके कारण मैं इजीली सब कुछ खत्म कर पाई। मजा आ गया, बहुत अच्छा लगा। एक्चुअली मैं देने वाली थी हार्ट शेप, लेकिन मेरे से हुआ नहीं। मैं ज्यादा क्रिएटिविटी में मैं नहीं हूं। मैं देखती हूँ दूसरे कंसर्स को अच्छे वीडियोस बनाती है, अच्छे से केक की वीडियो बनाती है, मेरे से नहीं होता है ही नहीं मेरे में। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अच्छे से रहिए, सेफ रहिए। होप सो कि आप लोगों का जो ये 2026 है हर तरफ से अच्छा रहे, हर तरफ से, हेल्थ वाइज कुछ भी हो, मतलब फाइनेंशियल साइड में भी अच्छा रहना पड़ता है। हर एक साइड में अच्छा होगा तब जाके लोग हैप्पीली रह सकता है।